राधे कृष्ण दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए एक बच्चों से रिलेटेड रेमेडी लेकर आई हूँ। क्योंकि छोटे बच्चों को कोल्ड और कफ बहुत जल्दी हो जाता है और उनके गले से और नाक से खरखराहट की आवाज़ आने लगती है। तब हमें अजवाइन को पैन में डालकर रोस्ट करना है और उसके बाद उसे मसलिन क्लॉथ या फिर कॉटन के कपड़े में डालकर उसकी एक पोटली बनानी है और इसे बच्चे के तकिए के पास हमें रख देना है, जिससे कि बच्चा जब सांस ले उसकी खुशबू उसकी नाक तक जाए, जिससे कि उसे कोल्ड और कफ में आराम मिलेगा और बच्चा जल्दी ही स्वस्थ हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।